अस्सलाम वालेकुम वीवर्स। तो आज हमारे पास टोयोटा करोला 1.6 2022 मॉडल। तो ये स्पेशल एडिशन है। तो दोस्तों गाड़ी में क्या प्रॉब्लम, हमारा गाड़ी नॉकिंग आ रही है, पहले और दूसरे गियर में नॉकिंग आ रही है। ऑटोमेटिक गाड़ी है, जब चढ़ाई के ऊपर जाती है तो नॉकिंग करती है, तो फिर ख़त्म हो जाती है। वो भी कभी कभी करती है, कभी ठीक हो जाती है। तो भाईजान कह रहे हैं इसमें हमने एक्स्ट्रा फ्यूल भी डलवाया, अच्छा उसके बाद भी मसला सॉल्व नहीं हुआ। तो गाड़ी टोटल 35,000 किलोमीटर चली हुई है। तो इसका हम प्रॉब्लम इस वीडियो में सॉल्व करेंगे दोस्तों। तो वीडियो को मुकम्मल देखें और दोस्तों के साथ शेयर करें। दोस्तों अगर गाड़ी की आप मेंटेनेंस नहीं करवाएंगे तो आजकल नई नई गाड़ियों में प्रॉब्लम आ जाता है, गाड़ी में नॉकिंग आ जाती है, तो कस्टमर भाईजान काफ़ी परेशान होते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में हम इसका मसला सॉल्व करेंगे। सबसे पहले इसका स्पार्क प्लग निकालते हैं बाहर, क्योंकि गाड़ी की फुल मेंटेनेंस करेंगे आज इस वीडियो में, तो हमारे साथ रहिएगा। तो सबसे पहले इसका स्पार्क प्लग बाहर निकालते हैं और आपको चेक करवाते हैं। अक्सर बाज़ अगर हमारे पास कस्टमर आते हैं तो कहते हैं कि गाड़ी नॉकिंग आ रही है, इसके प्लग खोल के साफ़ कर दें। तो भाई प्लग खोल के साफ़ करने से नॉकिंग ख़त्म नहीं होती जब तक गाड़ी की फुल मेंटेनेंस नहीं होती। तो दोस्तों आजकल वैसे ही प्रॉब्लम आ रहा है, फ्यूल की वजह से गाड़ी के फ्यूल फिल्टर चौक हो जाते हैं। जब गाड़ी का फ्यूल फिल्टर चौक हो जाएगा तो क्या करेगी, गाड़ी को फ्यूल पूरा नहीं मिलेगा, गाड़ी नॉकिंग करेगी। तो जब फ्यूल का मिक्सचर भी सही नहीं होगा तभी प्रॉब्लम करेगी। आजकल जो सादा पेट्रोल है हमारा स्प्रीम पेट्रोल, उसमें काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम आती है, तो गाड़ी को सही ब्लास्ट नहीं होता, जिसकी वजह से गाड़ी नॉकिंग करती है। तो अगर हम अच्छा फ्यूल डालते हैं उससे काफ़ी बेहतर फ़र्क आ जाता है, गाड़ी में पिकअप में फ़र्क आ जाता है और एवरेज में फ़र्क आ जाता है। तो इसके प्लग पहली बार खोलें तो प्लग हम इसके क्लीन करेंगे, प्लग क्योंकि जर्मन है। तो बाकी इसकी थ्रॉटल खोलते हैं बाहर और आपको चेक करवाते हैं। स्पार्क प्लग जब भी खोलते हैं ये कॉइल वापस लगा दिया करें, क्योंकि अक्सर बाल का कोई चीज़ इसमें गिर ना जाए। तो ये थ्रॉटल खोलते हैं और आपको चेक करवाते हैं। तो ये इलेक्ट्रिक थ्रॉटल है, तो इसको निकालते बाहर और क्लीन करते हैं। ये देखिए इसका कचरा। साथ ही दोस्तों इसके ब्रेक पैड जो है चारों व्हील के हम चेक कर रहे हैं, ब्रेक भी इसकी कमज़ोर है। तो ये भी पहली बार खुल रही है ब्रेक इसकी, तो ब्रेक इसकी बिल्कुल ख़त्म हो गई है। तो ये देखें, इसको हम रिप्लेस करेंगे। जो इसकी डिस्क प्लेट है ये बिल्कुल सही है। अगर बाज़ बार ये होता है जब ब्रेक पैड बिल्कुल ख़त्म हो जाता है, जो हमारी डिस्क प्लेट होती है ये ख़राब हो जाती है, लाइनें आ जाती हैं। लेकिन ये थोड़ा सा ब्रेक पैड पड़ा हुआ है, तो सायरन पतरी लगी होती है बैक साइड पे, वो आवाज़ करना शुरू कर दिया था उसने हल्की हल्की कभी कभी, तो इसलिए इसको चेंज कर रहे हैं। MK का जर्मन जापानी पैड है, तो ये चेंज कर रहे हैं। तो कस्टमर कह रहे हैं अभी फिलहाल हमने जर्मन नहीं डलवाना टोयोटा का, अभी फिलहाल आप कोई अच्छी क्वालिटी का नॉर्मल प्राइस में है वो डाल दें। अभी इसमें MK डालते हैं, MK भी बेहतरीन चलता है, इसकी कोई कंप्लेन नहीं आती, क्योंकि ये जापानी होता है। तो इसमें कापी भी आता है, लेकिन ये जापानी है, इस चीज़ की गारंटी है। तो इसको फिटिंग कर रहे हैं। तो जो रेयर ब्रेक पैड है उसको चेक करते हैं, उसकी ये कंडीशन है। तो जब भी आप इसको फिटिंग करते हैं ब्रेक पैड नए, तो इसकी जो कैलिपर की पिनें होती हैं इसको लाजमी रवा किया करें ग्रीस के साथ। तो अक्सर बाज़ अगर इसको हम नहीं रवा करते, ब्रेक पैड नहीं लगा देते हैं, तभी ब्रेक हमारी प्रॉब्लम करती है। तो ये मसला आता है, ब्रेक सही भी नहीं लगती। और क्या होता है जब अगली बार ब्रेक पैड खोलते हैं, एक ब्रेक पैड हमारा सही होता है, एक ब्रेक पैड ख़त्म हो जाता है। तो उसकी वजह क्या होती है, हमारी जब पिनें टाइट होंगी तो ये प्रॉब्लम आता है। तो ये हमारी फिटिंग कंप्लीट हो गई है। तो साथ इसकी अब बारी है थ्रॉटल बॉडी, इसको निकालते हैं बाहर और इसको करते हैं क्लीन। तो दोस्तों अक्सर कस्टमर जो मैकेनिक भाईजान होते हैं कि कहते हैं हम थ्रॉटल खोलते हैं 1.6 की, तो इसके जो RPM है नीचे नहीं आता। दोस्तों 1.6 और 1.3 की कैलिब्रेशन स्कैनर से नहीं होती, जो 1.8 है उसकी स्कैनर से कैलिब्रेशन होती है, तो उसकी मैनुअल तरीके से कैलिब्रेशन नहीं होती। दोस्तों 1.6 है, इसकी थ्रॉटल खोल के इसको अच्छी तरह क्लीन करके वापस लगाएंगे। इसकी कैलिब्रेशन यही होती है कि गाड़ी का आप जब ग्रिप लगा देते हैं, स्टार्ट करें थोड़ी देर, कोई 2-3 मिनट के बाद गाड़ी बंद कर दें, आप इसका जो टर्मिनल है रीसेट कर दें, थोड़ी देर उतार के रख दें इसको।
तो आपका जो है आरपीएम वो ऑटोमेटिकली रीसेट हो जाएगा, नीचे आ जाएगा अपनी जेन्युइन जगह पे। तो इसकी कोई कैलिब्रेशन नहीं होती। तो इसको निकाल दे बाहर और क्लीन करते हैं। तो ये देखें बैक साइड से गंदी है। अक्सर क्या होता है कि लोग क्या करते हैं, कस्टमर कहते हैं कि भाई इसको लगे लगा क्लीनर के साथ साफ़ कर दें। तो ये होता है जो कचरा होता है वो भी एयर इनटेक में चला जाता है, तो एयर इनटेक से होकर सीधा वालों में चला जाता है। लेकिन नंबर दूसरे नंबर पर क्या होता है, जो बैक साइड की है थ्रॉटल की, ये सफाई सही तरीके से नहीं होती। तो अभी ब्रेक पैड हमने रेयर खोले हुए हैं, ये ब्रेक पैड बिल्कुल सही है। तो इसको अच्छी तरह क्लीन सफाई करके वापस लगाएंगे। तो अभी बैक पे चलते हैं। इसकी जो फ्यूल पंप की लोकेशन है इस जगह पे है, सीट के नीचे। तो फ्यूल पंप इसका निकालते हैं बाहर और इसको क्लीन करते हैं। क्योंकि ट्यूनिंग में फ्यूल फिल्टर लाजमी होता है, क्योंकि आजकल जो हमारा पाकिस्तान में फ्यूल है, फ्यूल की वजह से क्या होता है गाड़ी में फ्यूल फिल्टर जो होता है वो चौक हो जाता है। जब भी गाड़ी की आप मेंटेनेंस करवाएं या ट्यूनिंग करवाएं, उसमें लाजमी फ्यूल फिल्टर साफ़ करवाएं, क्योंकि नई नई गाड़ियों में प्रॉब्लम आ जाता है, फ्यूल फिल्टर चौक हो जाता है। कस्टमर क्या करते हैं कि हमारे प्यारे भाई कहते हैं कि हमें आके थ्रॉटल खोल के साफ़ कर दें, प्लग खोल के साफ़ कर दें, जी ठीक हो गया जी। बाद में आके कहते हैं जी एवरेज सही नहीं हो रही, पिकअप सही नहीं हो रही। भाई मेन चीज़ होती है फ्यूल। फ्यूल गाड़ी को सही मिलेगा तो हमारी गाड़ी सही चलेगी। जब फ्यूल ही सही नहीं मिलेगा तो गाड़ी प्रॉब्लम करेगी। जब भी आप ट्यूनिंग करवाएं फ्यूल फिल्टर लाजमी क्लीन करवाएं। तो जो इसका ट्रांसमिशन ऑयल है वो अभी उसकी लाइफ पड़ी हुई है, उसको हम चेंज नहीं कर रहे। तो इंजन ऑयल वो चेंज करेंगे। तो दोस्तों वो इस वीडियो में ऐड नहीं करेंगे, तो वीडियो हमारी लंबी हो जाएगी। तो बाकी इसके जो एयर फिल्टर है, बाकी चीज़ें सारी चेकिंग करेंगे। वीडियो को मुकम्मल देखें और दोस्तों के साथ शेयर करें आगे। फ्यूल फिल्टर हमने निकाल लिया, तो अभी इसको अच्छी तरह क्लीन करेंगे। ये देखें अभी साफ़ है। इसको पेट्रोल के ज़रिए हाई प्रेशर के साथ इसको अच्छी तरह क्लीन करते हैं और आपको दिखाते हैं। ये इसकी मोटर है, मोटर इसकी बिल्कुल सही है। तो ये देखें अभी बॉक्स साफ़ है। तो अभी इसको वापस रखते हैं और हवा का प्रेशर देते हैं इसको। फिर आपको इसका जो कचरा है उसको चेक करवाते हैं। तो ये देखें दोस्तों इसमें कचरा इसमें काफ़ी ज़्यादा है। तो इसको क्लीन करते हैं। तब तक क्लीन करेंगे जब तक ये साफ़ नहीं हो जाएगा। तो फ्यूल के ज़रिए इसको अच्छी तरह क्लीन करेंगे, क्योंकि हमारा जो फ़िल्टर है बिल्कुल अच्छी तरह क्लीन हो जाएगा, क्योंकि ओरिजिनल लगा हुआ पहली बार खुला है। तो ये देखें इसमें कचरा। तो आप सोच रहे होंगे नई गाड़ी है तो इसका क्या हालात है। दोस्तों 35,000 किलोमीटर चल चुकी है, तो जब मेंटेनेंस नहीं होगी तो ये प्रॉब्लम होती है। जब भी ट्यूनिंग करवाते हैं फिल्टर लाजमी क्लीन करें, तो गाड़ी इंशाल्लाह कभी आपको प्रॉब्लम नहीं करेगी, ना एवरेज ख़राब करेगी। तो इसको अच्छी तरह क्लीन करते हैं और फिटिंग करते हैं। तो ये अच्छी तरह क्लीन हो चुका है। तो अभी इसको करते हैं फिटिंग। अक्सर लोग आके हमें कहते हैं कि भाईजान गाड़ी की एवरेज ख़राब है, आप ऐसा करें प्लग खोल के क्लीन कर दें तो एवरेज अच्छी हो जाएगी। दोस्तों ये गलतफहमी होती है, प्लग साफ़ करने से कभी एवरेज अच्छी नहीं होती। हाँ, अगर प्लग बिल्कुल ख़त्म हो गया तो आप चेंज करवाने से फिर बेहतर है। तो फिटिंग इसकी फ्यूल फिल्टर की कंप्लीट होगी। अभी इसको टैंक के अंदर फिटिंग करते हैं।
फिटिंग दोस्तों ऐसे ही कंप्लीट हो गई है। तो बाकी पाइप 2 लगाते हैं। तो जो इसका आउट वाला पाइप है इसको फिटिंग नहीं करेंगे, पहले इसकी एयर निकालेंगे क्योंकि हल्का फुल्का जो कचरा होता है फ्यूल के अंदर रह जाता है फ़िल्टर के अंदर। तो इसको अच्छी तरह पहले इधर ही क्लीन करेंगे, जो हल्का फुल्का कचरा बाहर निकल जाए। और प्रेशर भी चेक कर लें इसी तरह, बगैर फिटिंग करने के पहले पाइप लगाने से पहले इसका प्रेशर स्टैंड करके चेक कर लें, अगर स्टैंड है तो फिर पाइप लगाएं। अक्सर बाज़ बार ये होता है फिटिंग के दौरान इसका जो रिंग होता है प्रॉपर नहीं बैठता, तो फिटिंग सारी हमारी कंप्लीट हो चुकी होती है, तो स्टार्ट करते हैं फिर स्टार्टिंग का प्रॉब्लम हो जाता है। तो गाड़ी का इसका पाइप लगाने से पहले इसको प्रेशर को स्टैंड का हमने निकाल लिया, तो प्रेशर हमारा बिल्कुल स्टैंड है, तो बिल्कुल ओके। तो अभी इसको फिटिंग करते हैं। तो अक्सर इसको अगर डायरेक्ट पाइप लगा दें तो बाज़ औक़ात ये होता है जो फ्यूल की फ़िल्टर के अंदर कचरा होता है वो डायरेक्ट इंजेक्टरों के अंदर चला जाता है। तो जब इंजेक्टरों के अंदर चला जाता है फिर क्या होता है, गाड़ी मिसिंग करती है, फिर इंजेक्टर हमें खोलने पड़ जाते हैं। तो बेहतर है कि इसी तरह पहले इसको इधर ही कर लें आप। तो उसके बाद दोस्तों इसको अच्छी तरह हमने पानी डाल दिया इधर कि स्मेल ना आए अंदर गाड़ी के। तो उसके बाद इसको अच्छी तरह खुश्क कर लिया हवा के ज़रिए। तो जो इसका जो ग्रिप होता है इसको अच्छी तरह हवा मार लें। अक्सर इसमें पानी होता है, तो पानी की नमी की वजह से जो इसके पॉइंट होते हैं ये ख़राब हो जाते हैं, कार्बन लग जाता है। दोस्तों इसकी फ़िटिंग कंप्लीट हो गई है फ्यूल फ़िल्टर की। तो अब आगे बारी है जी इसकी थ्रॉटल की। थ्रॉटल हम इसकी क्लीन कर रहे हैं। थ्रॉटल चेक करें, थ्रॉटल में काफ़ी ज़्यादा कचरा है क्योंकि ये इलेक्ट्रिक थ्रॉटल होती है। तो अगर ये चौक हो जाएगी ज़्यादा तो फिर क्या होगा, मोटर प्रॉपर काम नहीं करेगी। तो प्रॉपर काम नहीं करेगी फिर इसकी लाइफ भी कमज़ोर हो जाती है मोटर की। तो फिर क्या होता है, स्लो पे आरपीएम प्रॉब्लम करता रहता है। तो फिर हल क्या होता है, चेंज करना। तो इसलिए इसको टाइम पे इसकी क्लीनिंग करवाएं और साफ़ करवाएं। तो दोस्तों इसकी हम क्लीनिंग कर रहे हैं, तो बाद में इसको करते हैं फिटिंग। तो इसको फ्यूल के साथ अच्छी तरह क्लीन हो जाती है, स्प्रे की ज़रूरत नहीं होती। स्प्रे अगर कम चौक हो तो फिर इसको आप अच्छी तरह स्प्रे के ज़रिए साफ़ कर लें, लेकिन इसकी हालत काफ़ी ज़्यादा ख़राब थी तो इसलिए इसको हम फ्यूल के ज़रिए साफ़ कर रहे हैं। तो स्पार्क प्लग जो इसके हैं हम इसको बफ़ लगा रहे हैं। तो अच्छी तरह इसको बफ़ लगा के इसकी गेज करके फ़िटिंग करते हैं, क्योंकि प्लग इसका ओरिजिनल डला हुआ है, चेंज करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। तो उसको इसकी गेज करके इसकी फ़िटिंग करते हैं। तो जब भी प्लग खोल के फ़िटिंग करते हैं तो गेज इसकी लाजमी चेक करें, जो इसका गैप होता है। तो गैप हमने चारों प्लगों का बराबर कर लिया है। तो उसके बाद इसकी फ़िटिंग करते हैं। तो माशाल्लाह से प्लग हमारे बिल्कुल साफ़ हो गए हैं। तो सेटिंग बिल्कुल ओके हो गई है। तो अभी इसको करते हैं फ़िटिंग। प्लग दोस्तों इसके फ़िटिंग हम कर रहे हैं। तो दोस्तों वीडियो थोड़ी सी लंबी है तो वीडियो को मुकम्मल देखें और चैनल को सब्सक्राइब करें, दोस्तों के साथ आगे शेयर करें, जिस चैनल शेयर कर सकते हैं। दोस्तों हमारे कंप्लीट हो गए हैं। ये कोयल है, तो कोयल इसको अच्छी तरह हमने सफाई कर ली, सफाई करके फिटिंग कर रहे हैं। अगर दोस्तों गाड़ी के अंदर नॉकिंग आ रही है तो नॉकिंग को लाजमी ख़त्म करवाएं। अगर ख़त्म आप नहीं करवाएंगे, इसी तरह गाड़ी को चलाते रहेंगे, इससे क्या होता है आपकी गाड़ी का इंजन का नुकसान होता है। थोड़े टाइम के बाद क्या होता है, इंजन आपका डेड हो जाता है। तो फिर क्या होता है, आप परेशान होते हैं कि अभी क्या करें इसका हल। तो इससे बेहतर होता है आप गाड़ी की जब भी कोई प्रॉब्लम आती है उसको फ़ौरन हल करवाएँ। तो मैकेनिक को चेक करवाएँ किसी किस्म का कोई भी इशू होता है। तो ये रिंग था, रिंग इसका हमने थ्रॉटल फिटिंग करते हैं। थ्रॉटल हमारी सफाई हो गई है, तो अभी इसको फिटिंग करते हैं। तो दोस्तों जब 1.6 होती है इसकी कैलिब्रेशन नहीं होती थ्रॉटल की, ना 1.3 की होती है
तो ना 1.6 की होती है। अक्सर दोस्त परेशान होते हैं कि जब हम थ्रॉटल खोल लेते हैं, थ्रॉटल फिटिंग करने के बाद गाड़ी को करते हैं स्टार्ट, तो जो आरपीएम है इसका नीचे नहीं आता, 1500 से नीचे नहीं आता इसका आरपीएम। तो स्कैनर लगाते हैं, स्कैनर में कुछ भी नहीं आ रहा होता। कैलिब्रेशन करते हैं, कैलिब्रेशन नहीं हो रही होती, क्योंकि 1.6 की कैलिब्रेशन नहीं होती। तो इसका हल ये होता है, जब भी गाड़ी की थ्रॉटल को क्लीन करते हैं तो स्टार्ट करके गाड़ी को खड़ा कर दें थोड़ी देर। जब थोड़ा सा टेम्परेचर ऊपर चला जाए उसके बाद गाड़ी का बंद करें और टर्मिनल इसका उतार के थोड़ी देर रख दें। उससे ये होगा, आपका जो थ्रॉटल है ये रीसेट हो जाएगी, तो आरपीएम जो अपनी अपनी जगह पे आ जाएगा। तो जो 1.8 है ग्रैंडी, तो उसकी कैलिब्रेशन होती है स्कैनर के ज़रिए, तो उसका मैनुअल तरीके से रीसेट नहीं होती है थ्रॉटल। तो इसकी कैलिब्रेशन नहीं होती, इसको मैनुअल तरीके से रीसेट करेंगे हम। दोस्तों ये मास एयर फ्लो सेंसर है, तो जब भी ट्यूनिंग करते हैं तो सेंसर खोल कर लाजमी इसको सफाई करें, क्योंकि एयर फिल्टर के अंदर जो कचरा होता है, ट्रैक इसके अंदर कचरा आता है, तो इसके अंदर रेजिस्टेंस लगी होती है। तो जब उसके अंदर कचरा आ जाता है तो वो प्रॉपर ईसीएम को सिग्नल नहीं पहुंचता, तो जब गाड़ी के पिकअप का इशू आता है। तो जब भी इसको क्लीन करते हैं तो इसका जो रिंग है, रिंग लाजमी उतार रहे हैं, क्योंकि जब भी इसको फ्यूल के ज़रिए साफ़ करते हैं क्या होता है, रिंग हमारा बड़ा हो जाता है, तो फिर फिटिंग में नहीं आता। तो रिंग हमने इसका उतार लिया, तो इसको खाली फ्यूल के ज़रिए इसको साफ़ करें, उसके बाद इसको फिटिंग कर दें। हवा लगाने की ज़रूरत नहीं है, वरना ख़राब हो जाता है। इसका बड़ा किरदार है गाड़ी के अंदर। अगर इसके ये चौक हो जाएगा तो गाड़ी की पिकअप का इशू आएगा मेन, और गाड़ी की एवरेज का इशू आ जाएगा। तो जब भी ट्यूनिंग करवाते हैं इसको लाजमी क्लीन करवाएं। तो दोस्तों उसके बाद एयर फ़िल्टर बाहर निकालते हैं, तो एयर फ़िल्टर इसका बिल्कुल चौक है, ये देखें। तो एयर फ़िल्टर इसका चेंज करेंगे, तो ये टोयोटा का ओरिजिनल फ़िल्टर है, तो ये फिटिंग करते हैं। तो इसको अच्छी तरह पहले बॉक्स को क्लीन करते हैं हवा के ज़रिए, तो फिर इसका फ़िल्टर फिटिंग करते हैं। दोस्तों उसके बाद इसका ऑयल चेंज करेंगे, लेकिन ऑयल की वीडियो नहीं बनाएंगे क्योंकि वीडियो हमारी लंबी हो गई पहले। तो नेक्स्ट टाइम इसकी वीडियो बनाएंगे ऑयल की। फ़िलहाल हमने इसकी फुल ओवरऑल ट्यूनिंग की वीडियो बना दी है, तो वीडियो को मुकम्मल देखें, दोस्तों के साथ शेयर करें। तो उसके बाद इसका जो केबिन फ़िल्टर एसी वाला, तो वो चेक करते हैं। तो केबिन फ़िल्टर इसका चौक है, तो इसको चेंज करेंगे। तो हवा हमने अच्छी तरह लगा ली है, देखें कचरा निकल रहा बाहर। तो फ़िल्टर इसका फिटिंग करते हैं। जब भी गाड़ी की ट्यूनिंग करवाते हैं एसी फ़िल्टर लाजमी चेक करवाएं। एसी फ़िल्टर का चेक नहीं करवाएंगे क्या होता, चौक हो जाता है, जो कचरा होता है फिर सीधा अंदर कूलिंग कोयल के अंदर, तो फिर क्या होता है गाड़ी हमारी प्रॉपर हवा नहीं आती, कूलिंग का प्रॉब्लम करती है। तो उसके बाद इसकी बैटरी का पानी चेक करते हैं। तो बैटरी का पानी थोड़ा थोड़ा कम है, तो इसको पूरा करते हैं। बाकी इसका फ़ैन बेल्ट हमने चेक कर लिया, फ़ैन बेल्ट ओके है। ट्रांसमिशन ऑयल वो भी बिल्कुल ओके है, क्योंकि गाड़ी हमारी 35,000 किलोमीटर चली है, तो ज़रूरत नहीं है इसको चेंज करने की। तो वाटर इसका थोड़ा थोड़ा कम है, तो इसको पूरा करते हैं इसका लेवल फिगर। तो ये बैटरी वाटर है। दोस्तों स्कैनर हमने लगाया हुआ है, तो ये हमने सारे इसके सेंसर वगैरह खोले थे, कोड उसी के आ रहे हैं। तो कोड को करते हैं क्लियर स्विच ऑन करके, तो उसके बाद गाड़ी को करते हैं स्टार्ट। कोड हमारे दोस्तों चले गए हैं, गाड़ी को हमने कर दिया स्टार्ट। तो इसका टर्मिनल हमने लगा के रीसेट कर दिया था, इसलिए इसका आरपीएम अपनी जगह पे आ गया।
तो गाड़ी माशाल्लाह से किसी किस्म का कोई प्रॉब्लम नहीं है, ना किसी किस्म की कोई लाइट आ रही है। ये हैंड ब्रेक लगी हुई है तो इसलिए लाइट आ रही है। अभी दोस्तों हम गाड़ी की टेस्ट ड्राइव ले रहे हैं। तो माशाल्लाह से गाड़ी की पिकअप बिल्कुल सही है और गाड़ी हल्की होगी पहले हल्का हल्का ज़ोर ले रही थी चढ़ाई के ऊपर। तो गाड़ी में नॉकिंग आ रही थी कभी कभी, वो भी ख़त्म हो गई है।